अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब दोस्त। यार आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने वाला हूँ वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, वैक्सीन। जैसा कि आप देख सकते हैं कि बर्ड जो है वो वैक्सीनेटेड पानी जो है वो पी रहा है। तो आज मैं बात करूँगा कि गम्बोरो वैक्सीन के बारे में, कि अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग करते हैं या नए हैं या कोई भी कन्फ्यूजन है आपको वैक्सीनेशन के बारे में, आज मैं ये नहीं बताऊंगा कि वैक्सीन हमने कैसे करनी है, वो मैं ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस में बता चुका हूँ। आज की वीडियो में मैं अपने तमाम दोस्तों को बताऊंगा कि यार ये वैक्सीन होती क्या है, ये क्यों की जाती है और गम्बोरो की वैक्सीन किस डे पर की जाती है और किस डे पर क्यों की जाती है। आज मैं ज़रा इस चीज़ को डिटेल से आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले वैक्सीन एक ऐसी दवा होती है जिसमें बीमारी या वायरस बैक्टीरिया के अगेंस्ट आपकी बॉडी के अंदर इम्यून सिस्टम को तैयार किया जाता है। ऐसे समझ लें कि आपकी एक ट्रेनिंग की जाती है जिसमें बॉडी को पहले से बता दिया जाता है कि अगर वायरस आए तो कैसे लड़ना होता है। दूसरी बात यह है कि वैक्सीन क्यों ज़रूरी है। वैक्सीन यार इसलिए भी ज़रूरी होती है क्योंकि ये जो है हम क़ुव्वत मुदाफ़ियत जो पहले पैदा कर लेते हैं तो बीमारी होने के चांसेस कम हो जाते हैं। अगर बीमारी हो भी जाए तो इसमें जो है बर्ड को अटैक जो है वो कम होता है। दूसरा ये है वैक्सीन गम्बोरो की जो है ये क्या चीज़ है। ये बेसिकली जो होती है इसको गम्बोरो भी बोलते हैं या इसको IBD बोलते हैं, इन्फेक्टियस बर्सल डिजीज़। ये एक डेंजरस बीमारी है, ख़ास तौर पे छोटी उम्र की चिक्स को इफ़ेक्ट करती है, यानी कि उनके इम्यून सिस्टम को कमज़ोर करती है। बेसिकली अगर मैं ये बात करूं कि गम्बोरो जो है या बरसा जो है ये हमारा इम्यून सिस्टम का मेन पार्ट होता है, तो इसको जो है ये डैमेज करती है। 10वें दिन के ऊपर गम्बोरो की वैक्सीन क्यों की जाती है। देखें, पहले 10 दिन में जब हैचरी के बाद चूज़ा आता है तो उसमें जो है अब माँ की तरफ से या उसके बाप की तरफ से जो जिसको हम जो है मैटरनल इम्यूनिटी कहते हैं वो चिक्स के अंदर मौजूद होती है, लेकिन 10वें दिन तक जो है ये इम्यूनिटी आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाती है। इसी वजह से हो सकता है कि 10वें दिन के बाद जो है इस बीमारी का अटैक हो जाए। तो इस बीमारी को बचाने के लिए जो है हम फ़ौरन से जो है ना 10वें से 12वें दिन पे जो है ना ये वैक्सीन कर देते हैं ताकि हमारा बर्ड जो है वो इसी डिज़ीज़ के ख़िलाफ़ जो है वो इम्यून हो सके, ताकि बर्ड जो है वो गम्बोरो जैसी मूज़ी बीमारी के ख़िलाफ़ लड़ सके। इसके बाद अगर मैं बात करूं कि गम्बोरो वैक्सीन जो है ये किस तरह या किस चीज़ों से बनी हुई होती है, तो इसमें जो है सबसे पहले लाइव वैक्सीन भी मिलती है। लाइव वैक्सीन में जो है कमज़ोर किया जाता है वायरस को, और इसमें जो है ज़िंदा वायरस के ऊपर जो है ना ये रिसर्च करके इसको जो है वैक्सीन बनाई जाती है। एक होती है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन जिसके अंदर वायरस जो है वो मरा हुआ होता है। तो वैक्सीन हमेशा ठंडी जगह पर रखें, क्लीन वाटर के अंदर मिक्स करके दें। 2 से 3 घंटे जो है भूखा